नमस्कार दोस्तों, योर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको मुलैठी के औषधीय गुणों के बारे में बताएंगे। मुलैठी एक जड़ी बूटी के तौर पर जानी जाती है। मुलैठी जहां शरीर को शक्तिशाली बनाती है, वहीं अन्य कई रोगों में वह बेहद लाभकारी होती है। खासकर महिलाओं में होने वाले अनियमित मासिक धर्म, ऋतुस्राव के लिए तो एक विशेष औषधि के तौर पर प्रयोग में ली जाती है। दोस्तों, आइए जानते हैं मुलैठी के औषधीय उपाय। शरीर को पुष्ट, सुडौल और शक्तिशाली बनाने के लिए किसी भी आयु वाले स्त्री या पुरुष सुबह और रात को सोने से पहले मुलैठी का महीन पिसा हुआ चूर्ण 5 ग्राम, आधा चम्मच शुद्ध घी और 1.5 चम्मच शहद में मिलाकर चाटे। ऊपर से मिश्री मिला ठंडा किया हुआ दूध घूंट कर पी जाए। यह प्रयोग कम से कम 40 दिन करें, बहुत लाभ होता है। दूसरी, मासिक ऋतुस्राव में भी लाभकारी होता है। मुलैठी का चूर्ण 5 ग्राम थोड़े शहद में मिलाकर चटनी जैसा बनाकर चाटने और ऊपर से मिश्री मिला ठंडा किया हुआ दूध पीने से मासिक स्राव नियमित हो जाता है। इसे कम से कम 40 दिन तक करें। शाम को पीना है और तले पदार्थ, गरम मसाला, लाल मिर्च, बेसन पदार्थ, अंडा व मांस का सेवन बंद रखें। उष्ण प्रकृति के पदार्थों का सेवन न करें। यह महिलाओं के मासिक ऋतुस्राव की अनियमितता को दूर करती है। अगली चीज है कफ और खांसी में 5 ग्राम मुलैठी का चूर्ण 2 कप पानी में डालकर इतना उबालें कि पानी आधा कप बचे। इस पानी को आधा सुबह और आधा शाम को सोने से पहले पी ले। 3 से 4 दिन तक यह प्रयोग करने चाहिए। इस प्रयोग से कफ पतला हो जाता है और ढीला हो जाता है, जिससे बड़ी आसानी से वह निकल जाता है और खांसी और दमा के रोगी को बड़ी राहत मिलती है। अगला फायदा है मुंह के छाले। मुलैठी का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। इसके चूर्ण को थोड़े से शहद में मिलाकर चाटने से भी आराम मिलता है। अगला फायदा हिचकी। मुलैठी चूर्ण शहद के साथ चाटने से हिचकी आना बंद हो जाता है। यह प्रयोग वात और पित्त की शमन भी करता है। अगला फायदा पेट दर्द में। दोस्तों, मुलैठी के काढ़े का सेवन जरूर करें। सुबह और शाम आधा चम्मच ये लेने से बादी और उदर शूल ठीक हो जाता है। दोस्तों, शरीर को सुडौल बनाता है। मुलैठी का चूर्ण 5 ग्राम और 5 ग्राम अश्वगंधा चूर्ण थोड़े से घी में मिलाकर चाट ले। ऊपर से 1 गिलास मिश्री मिला हुआ दूध पिए। लगातार 60 दिन तक यह प्रयोग सुबह शाम करने से शरीर सुडौल और पुष्ट हो जाता है। अगली चीज, दाह या जलन में मुलैठी और लाल चंदन पानी के साथ घिसकर लेप करने से दाह जलन शांत हो जाती है। केश एवं नेत्रों के लिए भी इसका प्रयोग अत्यंत लाभकारी माना जाता है। तो दोस्तों, आज हमने आपको मुलैठी के औषधीय गुणों के बारे में बताया। यदि आपको आज की जानकारी पसंद आई हो तो आप इसको अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें। और इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मुफ्त है। धन्यवाद।